transformer and auto transformer are related to each other. Like means the operation of induction motor. It is similar with the transformer. Okay. Like it works on the principle of Faraday's electromagnetic laws of induction. So similarly in induction motor also, as the name indicates, induction. So voltage is getting induced and then EMF is induced and finally torque is generated or motor starts running. So the funda is overall similar. Okay. The basic thing is that transformer is an transformer is a static device, stationary, you can say. Okay, it doesn't move. But auto transformer, induction motor, so it is a rotating machine. So like in transformer there was primary and secondary, and in induction machine, so it's like there is stator and rotor. Okay, so stator is fixed one. And the one part that is moving, that is rotor. So it is of rotating nature. So like पहले हम लोग input supply देते हैं stator में, and then फिर वहाँ पे flux, एक field मतलब create हो जाता है, and it starts revolving. फिर वही field क्या होता है कि अब बीच में rotor लगा हुआ था, ऐसे stator होता है और बीच के बीच में rotor यहाँ पे लगा हुआ होता है, ठीक है, इस तरह करके, है ना, ऐसे करके rotor इसमें रहेगा. तो अभी यहाँ पे फील्ड रोटेट करता है, तो रोटर में बेसिकली होता क्या है कि वो कंडक्टर ही उसमें रहता है, सो कंडक्टर फिक्स किया हुआ रहता है. सो फाइनली एक बार आता है फील्ड विच इज सो थ्री फेज सप्लाई इज गिवन टू माय स्टेटर, और फिर वहाँ पे एक रोटेटिंग फील्ड जनरेट होता है. सो इट्स लाइक रोटेटिंग हियर एंड देन रोटर इज प्लेस्ड इन बिटवीन इसके अंदर में. सो द कंडक्टर्स प्लेस्ड इन द रोटर, सो इट कट्स द फ्लक्स. ओके, सो फाइनली व्हाट हैपेंस दैट फ्लक्स कट होगा, सो डेफिनेटली वहाँ पे एक ईएमएफ इंड्यूस होगा, ई इज इक्वल टू यू नो दैट माइनस एन डी फाई अपॉन डीटी. ओके, सो EMF induce होता है, फिर उस EMF to induce है, so again Lenz's law comes into the picture and because of Lenz's law it says that it opposes the cause of production. Okay, so cause of production क्या है? That rotating magnetic field. So now what will happen? That rotating magnetic field is because of that three phase supply and the stator. Okay, so now the rotor tries to opposite, so to oppose that field, it also starts rotating और वो पीछा करने लगता है, उसी field को उसी के direction में वो भी घूमने लगता है, ठीक है, rotor भी घूमने लगता है, तो finally motor starts running. So this is the basic concept of induction motor. Yeah, give me one second. Hello. अभी class में है basic electrical का. क्या हुआ? सुनिए मशीन लैब अभी हम आ रहे हैं, ठीक है, अभी हम क्लास ले, हाँ क्लास लेकर भी आएंगे, उनको बोलिएगा ना सारे रेस्पॉन्स वगैरह में. ओके, सो गाइस जैसे ट्रांसफॉर्मर तो खत्म हो गया है, नाउ दिस द मेथड ऑफ टीचिंग इज ऑनलाइन टीचिंग, सो वी कैन नॉट इंटरेक्ट मच एंड आई डोंट नो मच अबाउट यू, और इट्स लाइक आई एम टॉकिंग टू द कंप्यूटर एंड सच काइंड ऑफ थिंग इज हैपनिंग सिंस वन ईयर. सो टुडे अपार्ट फ्रॉम टीचिंग आई लाइक जस्ट अ टीचर कम फ्रेंड, लाइक यू कैन say, and I want to hear from you about the doubts you are having, or if any sort of clarity, whatever type of question in your mind, you can ask me regarding your future and regarding the like career, okay, and the
way to approach for a particular direction or for a particular target. Okay. And then we will come to the study part. Okay. So if anybody is having any sort of problem or any sort of doubt, any sort of query, questions in your mind, you can ask freely. Yes, anyone? Just be free, and it's not that I will not entertain your question, or I will not be I will not welcome your question. I will entertain your question, and I will try to give you the proper answer also. If you have any sort of question, you can ask. Because like देखो यार क्या है ना कि teacher is somehow like our bashing one. So we should also know about what's going through, and if anybody is having any sort of problem or any sort of difficulty in either in study or even in your personal life, so a teacher should be like that. He should understand you, your problems, and we should try to resolve it as much as possible. And since it is just the beginning of our professional career, so professional career mein just abhi aaye hai, so it needs a lot of motivation and lot of clarification. So if you have any sort of question, you can ask. Yes. No question. One second. Let me. Okay, you can unmute yourself. Okay, your mic is. Yes. So if anybody want to ask any sort of question, you can ask that. इसी तरह कभी कोई doubt है, you can go. Feel free. Sir, when will our end semesters will start? End semesters, perhaps. In the month of April, there will be the examination of your seniors. Okay, first the seventh semester, the final year, seventh semester. Sorry. So, and after that, अभी seventh exam होगा उन लोगों का, अभी eighth semester चल रहा है. Okay, so they are a bit lagging, and in fact your course is also lagging. So you are supposed to get involved in the month of July or August, but due to this COVID situation, so I suppose that maybe in the month of May, whatever, your examinations will be conducted, and I suppose it will be offline only. Like we are planning to organize the examinations, and still example examinations are going on. So, all the examinations are. That means the first semester will end in the month of May, as you are saying. Like this, listen. Your course will be over in the next month. Okay. Like today is 20th. Okay. So 20th and next week is holidays. Next week is. The existing classes are enough for you. So I suppose that maybe mid of April or mid-April, your course will be over, or maybe hardly ever time of April. So your course will be over till April, okay. And in the month of May, your examinations will be conducted, because a lot of examinations are yet to be conducted. Okay? Like all the previous semesters, seventh semester, and then fifth semester, third semester, sabka examinations. So let's see, and maybe अगर आप बहुत अच्छे पहले हुआ तो अप्रैल एंड में, उससे पहले नहीं हो सकता है. So consider that मई में ही हो सकता है. But we are not having any clear idea about the examination of first right now. Okay, thank you, sir. Tanish, can I have a question?
Yes, say. Sir, exam online होगा या offline? Trial version. What? Examination whether is it offline or online? Examination will be trial version. Examination will be, I suppose, offline only. Because online examination assessment is getting very trial tough. Version. Any other question? And trial some mid-sem 2. So, कब से स्टार्ट होगी? मिड-सेम टू का यार अभी डेट नहीं है, बट आई सपोज कि वो मिड-सेम अभी होली के बाद लोगों को हो जाना चाहिए, मतलब 26 अप्रैल को हो जाएगा आई सपोज, क्योंकि अभी एक्सपेक्ट डेट नहीं आया है, बट यहाँ पे क्या होता है ना कि डेट्स हैव बीन अनाउंस्ड सडनली, सो आई सपोज फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में यू विल बी हैविंग योर मिड-सेम एग्जामिनेशन. ओके सर, ओके, थैंक यू. और कुछ पूछना है किसी को? फ्री होके पूछो यार, आई हैव टू आंसर. सर प्रैक्टिकल क्लासेस होगा? या प्रैक्टिकल वी आर ट्राइंग टू अपलोड द एक्सपेरिमेंट्स. ओके, वीडियो टाइम टू वीडियो ट्यूटोरियल्स. ओके, फ्रॉम द एक्सपेरिमेंट. सो द मेथड इज दैट वी विल प्रोवाइड यू द मैनुअल, ओके, द पीडीएफ ऑफ द मैनुअल, लाइक द should be diagram, name of the experiment, the observation table, the procedure, how to perform the experiment. But along with that, manual, we will provide you the video tutorials also, in which that experiment will be shown how to perform the experiment, what are the readings coming up, and what are the machines we are supposed to machine at the lab. So, what are, like in your basic electrical lab, so there are many machines. First is your KCL KVL circuit, it is there, and superposition, maximum power transfer theorem, it is there, Thevenin's and Norton's theorem, it is there. And then after that, you are having machine, transformer experiment, and you are having induction motor experiment, you are having DC machine, DC motor experiment. So, we will be, all the machines will be shown to you through video and how to perform. How to start the machine, how to operate it, and how to get the outputs and the output readings. So things will be shown in the video. So we are trying and we are preparing the videos. Okay. Maybe perhaps one or two labs have been uploaded in classroom. Maybe I suppose by Nihalika ma'am. I don't know, but she was recording few videos. Okay. And for all the classes we are. Trying to record the videos, and then your Viva will be also be conducted. Okay. So Viva is nothing but the basic concepts of subject. Okay, like on the KCL, KVL definitions and questions related to those theorems, transformer, machine. So machines are बहुत ज़्यादा definitely पूछा जाता है. Very brief, क्या होता है induction machine, क्या होता है motor, क्या होता है, and what is the operation of induction motor, या फिर transformer क्या होता है, और EMF वगैरह के बारे में कुछ नहीं रहता है. बट पहले बेसिक क्वेश्चन यही रहता है आपका, AC circuit, DC circuit, ये समझ लो, तो उसमें वाइवा हो जाता है. ठीक है, apart from your questions, what I suppose and what I want to tell you that if somebody, any of you, maybe it happens that some of you is are not able to understand the subject, so aisa nahi hai yaar ki matlab bahut frustrated or depressed. If you are not understanding the subject, so it's not a big deal. So try it and try to refer other books and just hota hai kabhi kabhi. What happens is that फैकल्टी जो भी टीचर पढ़ाते हैं उनका काम होता है पढ़ाना, वो पढ़ा के चले जाते हैं, और नो मैटर्स व्हाट द स्टूडेंट इज गेटिंग फ्रॉम हाउ, जो एक बार पूछना भी नहीं जरूरी समझते हैं कि वेदर माय स्टूडेंट्स हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट्स और नॉट. मेरे को मुझे जो लगता है पर्सनली कि सब्जेक्ट को इस तरह होना चाहिए कि वो कहानी जैसा आपके लिए मिल जाए. लाइक देखो कोई भी चीज अब कहानी जैसे हो जाएगा ना,
खाली कदर होगा, तुमको आसान होगा वो याद रखना है, ठीक है? You cannot memorize all the things. If it is like a story, then definitely you can write the story in your examination and you will definitely score very good marks inside. Okay. And with least effort. So, अगर वो चीज ऐसा समझो जो कहानी के जैसा हो जाए तो बहुत मजा आएगा, इजी लगेगा फिर, एंड चीजों को आप इंटरप्रिटेट कर सकते हैं. लेकिन अगर नहीं इंटरप्रिटेट कर सकते हैं वो कब होगा, जब आपको समझ में नहीं आ सकते, जब कॉन्सेप्ट आप समझ पता रहेगा, जब वैसा केस हो जाता है, उस केस में क्या होता है कि things become very complicated. In fact, we have also, I have also faced it, and many subjects I have faced that it's become very tough and difficult for me, and I just like I cannot understand the subject. Okay, so then after doing a lot of hard work, things get easier or समझ में आता है. But एक कहानी जैसा बनाना चीजों को है वो बहुत आसान हो जाता है, and that is the task of a teacher to make the things easier. Like सब तो बुक में अवेलेबल है, ऑनलाइन सोर्सेज है, यू आर हैविंग ऑनलाइन रिसोर्सेज, सो यू कैन इजीली गेट ऑल द सब्जेक्ट मटेरियल्स. बट व्हाट अबाउट द कॉन्सेप्ट, वो कैसे आसान होगा आपके लिए? सो दैट इज द रोल ऑफ टीचर. सो मेरा यही मानना होता है कि जब भी पढ़ाइए तो ऐसा पढ़ाइए मतलब सब्जेक्ट बहुत आसान हो जाए बच्चों के लिए, ताकि आप लोगों को कम से कम मेहनत करना पड़े, ज्यादा से ज्यादा आउटपुट मिले. आप लोग जितना ज्यादा सीखोगे उतना ही ज्यादा सेटिस्फेक्शन मेरे को मिलेगा. The more satisfied I will feel, the more concepts you gain. Okay, because you will carry these things whole life. And aisa nahi hai ki aaj jo pad rahe hain wo kal use nahi aayega. There is nothing in this life which is worthless. Study ke mamle mein jo bhi padhta hai kabhi na kabhi wo istemal hota hi hai. Wo samne written paper ke upar aata hi aata hai. Aur sirf padhne se ye nahi hota hai ki matlab hum ek subject ko particular subject उससे बहुत कुछ चीजें इंटररिलेट करती है, लाइफ लेसंस बहुत सारे चीजें होती है ना. तो आप कैसे चीजों को एक्सपेक्ट करते हो, हाउ यू आर मींस लाइक अब्सॉर्बिंग द थिंग्स, इट मैटर्स. ओके, सो एक मेंटल स्टेबिलिटी, मेंटल बूस्ट होना बहुत जरूरी है. अगर कोई ऐसे कोई भी बच्चे, आप लोग बहुत सारे स्टूडेंट्स हो यहां पे, लाइक राइट नाउ 130 स्टूडेंट्स आर हियर. Maybe 250-300 students also joins at a time. So many of you are having some sort of difficulty in mathematics, or किसी को electrical में interest नहीं होगा, किसी को mechanical में नहीं interest होगा. So guys, don't be much frustrated, or ऐसा कभी नहीं सोचना कि life is useless या फिर कोई मतलब नहीं है इसको पढ़ने का. Everything has some sort of meaning. ठीक है, आज आप जो भी कर रहे हैं उसका meaning है और उसी लिए कर रहे हैं. सो गिव इम्पोर्टेंस टू ईच एंड एवरीथिंग. एंड सेकंड थिंग इज दैट दुनिया बहुत बड़ी है, ठीक है, और बहुत कुछ करने को है, इसीलिए कभी घबराना नहीं. अच्छे से पढ़ो, गिव योर 100%, यू विल नॉट रिग्रेट. ओके, 100% देंगे आप तो आपको लगेगा कि आई हैव डन ऑल द एफर्ट्स, वट एवर मार्क्स यू आर सेक्यूरिंग इज अदर थिंग. Sometimes in the also matters. Okay, बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारा चीज तुम पढ़ लिए एंड लाइक किसी टॉपिक से छोटा था कोई क्वेश्चन आ गया एक पर्टिकुलर टॉपिक से. ओके, तो ऐसे केस में लगता है कि यार ये मेरा मतलब लकी था कि वही छोटा सा पार्ट था, छोटा और उसी से आ गया. सो आई जस्ट वॉन्ट टू से दैट 100% करने की कोशिश करो. कि 100% हो जाएगा ना तो आपको ज्यादा रेगुलेट नहीं फील होगा, तब आपको लगेगा ठीक है लग तो कोई बात नहीं है. लेकिन हाँ, ये नहीं कि उसमें फिर आप डिप्रेस हो जाओ, फ्रस्ट्रेट हो जाओ. ओके, बी योर मोटिवेशन. ओके, ट्राई टू मोटिवेट योरसेल्फ, यू विल नॉट फेस एनी सॉर्ट ऑफ लाइक हार्ड सिचुएशन इन योर लाइफ. हार्ड सिचुएशन डेफिनेटली इट विल कम, एंड अगर हार्ड सिचुएशन नहीं आते लाइफ में, इट मींस दैट यू आर नॉट एक्सेप्टिंग द चैलेंजेस, यू आर नॉट एक्सेप्टिंग द टास्क. ओके, एंड यू आर नॉट डूइंग समथिंग प्रोग्रेसिव. कुछ प्रोग्रेसिव करोगे डेफिनेटली यू विल फील सम सॉर्ट ऑफ लाइक चैलेंजेस एंड हार्ड वर्क, हार्ड सिचुएशंस. ओके, सो यू हैव टू बियर दोज हार्ड सिचुएशंस, यू हैव टू मैनेज दोज सिचुएशंस. ओके, द मोर यू मैनेज द सिचुएशन द मोर स्ट्रॉन्गर यू विल बिकम, एंड द मोर इजीली यू विल बी एबल टू हैंडल द सिचुएशंस इन योर कमिंग लाइफ. लाइक इन व्हेन यू विल बी इन द इंजीनियरिंग इंडस्ट्री, अगर कोई इलेक्ट्रिकल का बंदा है, so maybe he will be placed in any sort of distribution
कंपनी और ट्रांसमिशन कंपनी और लाइक प्रोडक्शन लाइक प्रोडक्शन कंपनी लाइक व्हिच कंपनी हु प्रोड्यूसेस सम सॉर्ट ऑफ इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस कंस्ट्रक्ट डिवाइसेस ओके मैकेनिकल के है उसी तरह का ओके सो देयर अ लॉट ऑफ सिचुएशंस हैपेंस इन द वेरी हार्ड हार्ड सिचुएशंस लाइक व्हाट आई हैव आल्सो सेड इन आवर इन सेल आई वाज डूइंग सम सॉर्ट ऑफ ट्रेनिंग देयर इन स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड just one day before there is a what happened like say an accident took place in sail that is a sms ek hota hai steel melting shop steel plant steel melting shop hota hai that is very like frequent of accidents happens in sms okay so one day before accident took place or usme kya hua ki ek aadmi पूरी तरीके से जस्ट मेल्ट डाउन ना कंप्लीट वो स्किल में मिस हो गया सो दोज आर द सिचुएशंस व्हेन द सीनियर्स आर नीड टू हैंडल द सिचुएशन हाउ टू टैकल द सिचुएशन हाउ टू टैकल द पब्लिक इश्यूज तो ये मतलब एक मैं एग्जांपल बता इस तरह का बहुत सारा सिचुएशंस आते हैं इंडस्ट्री में सो द मोर यू फेस द चैलेंजेस राइट नाउ द मोर स्ट्रॉन्गर यू विल बिकम फॉर योर फ्यूचर लाइफ ओके सो ट्राई टू एक्सेप्ट द चैलेंजेस एंड जस्ट मूव अहेड ओके and don't be frustrated don't be motivated bahut kuch ho sakta hai and you can do and you will do it okay so actually today I was in the mood to share some sort of thoughts and some sort of motivation and hear from you also like whatever doubts and clarifications or kisi bhi tarah ka kuch bhi ho so main chahta tha ki aap logo se wo suno kyunki being a teacher ye kaam nahi hai ki sirf hum log padhate jaye aap na और कुछ मतलब ही ऐसा नहीं है यार हम लोग आपके मतलब वी आर योर गार्जियन आल्सो वी आर लाइक योर पेरेंट्स आल्सो नो मैटर हाउ मच डिफरेंस ऑफ एज इज देयर वी आर हैविंग सम सॉर्ट ऑफ एक्सपीरियंस और आप जहां पे हैं हम अदर सर पे हैं तो कहीं ना कहीं हम भी चीजों को देखते रहे हैं तो डेफिनेटली वी ट्राई टू सी वी ट्राई टू रिजॉल्व योर इश्यूज आल्सो और ऐसे बहुत सारे केसेस हुए भी जब वी आर स्टूडेंट्स ट्राइज टू कम टू अस एंड वी ट्राई आवर 100% to resolve their issues. Okay, so that is why as actually or we come we are having a very busy schedule till Tuesday. Okay, and then I am maybe free. So till Tuesday I am very busy about with these labs and all those different things. There are different meetings also. So today we will not discuss much about the induction. Okay. Induction motor we will discuss in next class. I will share your PDF for the notes with you. Okay. So just go through the notes. And second thing is that the notes to just go through it. And so you will have some sort of difficulty and doubts. Like say, like the EMF generation and rotating field generator. That concept, आपको नहीं भी आप लोगों को समझ में नहीं आए. So I will make it very clear and very easy for you in the next class. और literally speaking, अगर मैं आप लोगों को समझा नहीं सकूं तो वो दिन मेरा अच्छा नहीं जाता है. ठीक है, मेरा ये टारगेट होता है कि मैं आप मतलब 100% हर एक बच्चे सीख सके यार मेरे से. मैं अगर हूँ यहाँ पे तो मुझसे कुछ फायदा नहीं सकता आपको, सीधा बात है. That's all my target is that. Okay. So वो concept हम deal करेंगे maybe in the next class. और इंडक्शन मशीन का बहुत लंबा चौड़ा सब्जेक्ट है, टॉपिक है. हेलो हेलो सर. यस जागृत जागृत मैं अपनी तामिल का वेलकम टू यू एंड हर्ष टू पर्सन हैव अ रिस्पांस. सो थिंग इज दैट यार वी बड़ा टॉपिक है, लेंथी टॉपिक, बट वी नॉट डू टू ऑल द टॉपिक्स. लाइक द रोटेटिंग फील्ड जनरेशन ऑफ रोटेटिंग फील्ड the construction the working of induction motor and then torque and the speed or slip characteristics. Okay, that is the important question of torque and induction motor, that is torque speed characteristic, how to derive the characteristic and what is the meaning of that characteristic. Okay, so which is we will discuss current and it will be very yes Jagrit Nabi. Okay, yes sir, a personal question sir. नहीं सर, मतलब पूछना चाहता सर आपसे, जैसे अगर आप सर अभी असिस्टेंट प्रोफेसर हैं सर, तो ट्वेल्थ के बाद आपका पाथ क्या रहा था सर? ट्वेल्थ के बाद क्या क्या करना पड़ता है? यस यस
मतलब 12th के बाद कौन सा कोर्स या फिर कौन सा ये करना पड़ता है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आपसे पूछना चाहता था असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एट फर्स्ट इफ मींस असिस्टेंट प्रोफेसर को हर एक डिपार्टमेंट्स में होते हैं हर एक लाइक ह्यूमैनिटीज डिपार्टमेंट में भी होते हैं आर्ट्स डिपार्टमेंट में भी होते हैं टेक्निकल में भी ओके सो इफ यू वांट टू बिकम असिस्टेंट प्रोफेसर इन एनी टेक्निकल course okay like electrical engineering or mechanical or production any whatever okay whatever technical computer writing okay for technical courses to be a assistant professor after intermediate you need to do BTEC okay and BTEC and then MTEC okay and some graduation technical bhi hona chahiye sir ग्रेजुएशन जो होना चाहिए सर जो बीटेक है सर मतलब वो टेक्निकल से ही होना चाहिए अगर सिंपल बीएससी करे कोई तो नो सिंपल बीएससी कैन नॉट बी एक्सेप्टेड इन मेनी ऑफ द यूनिवर्सिटीज वो डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी के रेगुलेशंस पे बट इन मोस्ट ऑफ द मींस यूनिवर्सिटीज हैव मींस इनका रेगुलेशन इस तरह का रहता है दैट दे वांट और दे कंसीडर और दे प्रेफर मम्मी हम लोग का बंद हो गया है लेकिन बाकी लोग का हो रहा है यस टेक्निकल में बंद हो गया है बट इन आर्ट्स सब्जेक्ट ओके सो बीकॉम बीए इज नेसेसरी देयर ओके बीए देन एमए देन दे विल डू सम सॉर्ट ऑफ एमफिल और समथिंग लाइक दैट ओके सो उनको फिर आपका नेट क्वालीफाई करना पड़ता है ज्यादा मत खुलो भाई जाना है थोड़ा उनको एमफिल और लेके जाना होगा एग्जाम एमटेक के बाद सर नहीं 11 बजे के आसपास नेट ज्यादा में 50% तक उड़ाओ बाकी टेक्निकल का समझ लो बीटेक करते हैं एमटेक करते हैं उसके बाद फिर पीएचडी करते हैं ठीक है या फिर अगर कंप्यूटर से रिलेटेड है तो कंप्यूटर वाले और एक चीज करते हैं उन लोग पहले बीसीए करते हैं एमसीए करते हैं देन उनको नेट क्वालिफाई करना पड़ता है नेट क्वालिफाई करके देखो वहां का बीसीए एमसीए जो होता है ये MCA course equivalent to BTEC, okay, and then they need to crack net crack करके फिर वो PhD का admission मिलता है कहीं पे अगर उनको then they go for PhD, okay, और BTEC में क्या होता है BTEC के बाद directly MTEC करते हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि you get a dual chance of MTEC plus PhD in some of the IITs also, okay, so for that you have to at first maintain your CGPA more than 8.5 okay and more than 8.5 or in some of the institutions 8 or in some of the institutions may they require 9 CGPA apart from that apart from CGPA criteria they have their own examinations also in IITs and second thing is that GATE those students who have scored very good marks in GATE so they get good chance in IIT Bangalore ISC Bangalore या फिर आप like you can Bangalore you can go IIT Madras you can go IIT Bombay so these are the top reputed institutions from where you can get very good paid fee in very good reputed institutions like directly to the some sort of the research labs okay like अभी Amazon का जैसे Alexa है अपना यहाँ पे student था one of my student from electrical department so he got placed in Amazon Alexa so that directly uska entry Alexa mein hua Alexa mein directly package 20 lakhs above that so that's good aur agar acha hoga to Facebook mein le lenga ya Google mein le lenga as if you are related with coding side okay and if you are sir agar domains aap jude hain core domain like electrical hai mechanical mein to maybe you will be hired by top of the institutions like General Electric Schneider मैकेनिकल में बहुत सारे नॉमकम्स है और वगैरह वगैरह टॉपिक जितनी इंस्टीट्यूशन कंपनीज है सो इन सब में आप डायरेक्टली प्लेस्ड हो सकते हैं ये तो मैं मतलब वो केस बता रहा हूँ कि अगर आपको जॉब कंपनीज में जाना है असिस्टेंट प्रोफेसर में जाना होता है तो पीएचडी करते हैं एमटेक के बाद पीएचडी करते हैं एंड देन वैकेंसीज रोल आउट होती है डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशन का यूनिवर्सिटीज का इंस्टीट्यूशन का सो then you need to apply for that examinations and you have to appear in the commissioning examinations or finally you will become assistant professor so okay ha
सर यहाँ पे बीआईटी सिंधरी में अमेजोन और फेसबुक वगैरह आता है? नहीं, यहाँ पे देखो अमेजोन और फेसबुक तो यहाँ पे नहीं आता है, क्योंकि अमेजोन और फेसबुक वगैरह ये जो भी होती है ये आईआईटीज में जाते हैं, टॉप ऑफ द एनआईटीज होते हैं वहां जाते हैं, एंड फ्यू ऑफ द रेप्यूटेड प्राइवेट यूनिवर्सिटीज और इंस्टीट्यूट्स, तो ऐसे सारे जगह पे नहीं आता। बट वन थिंग इज दैट यू कैन go in Facebook or Google also through off campusing. Okay, there is some sort of examinations of for coding. There is a group of component of coders. Okay, those who are very good coders. Okay, so they get chance from Facebook and there is some sort of score. इसमें कुछ score करना पड़ता है. जितने भी coding करने वाले होते हैं, continuously code उसमें जनरेट मतलब कोड डालते रहते हैं और धीरे धीरे उनका रेटिंग बढ़ता जाता है, बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं, तो उन लोगों को डायरेक्टली मौका मिलता है मतलब फेसबुक से, और ऑफ कैंपसिंग भी होती है, तो वहाँ पे कुछ भी होता है, बहुत बार ऐसा भी होता है कि बहुत सारे बंदे बग क्रिएट करते हैं ना, बग क्रिएट करके फेसबुक में डाल दिए, ठीक है, उनको मौका मिल जाता है। सो दीज आर द थिंग्स लाइक यू हैव टू लुक फॉर दीज थिंग्स हाउ टू गेट इनटू दिस सॉर्ट ऑफ कंपनी साइड लाइक, तो उसके लिए तो यार तुमको आईआईटी एनआईटी में डायरेक्ट जाना होता है, डायरेक्ट कंपनी आने के लिए डायरेक्ट वहां पे होता है, अभी इधर से है तो आपको थोड़ा सा संभव होगा, ठीक है, बट यू कैन गो देयर, ठीक है। बहुत सारे कॉलेजेस, बहुत सारे स्टूडेंट्स फेसबुक में है, गूगल में है, ऐसा भी होता है कभी स्टार्टिंग प्लेसमेंट मान लो आपको एक्सेस हो गया, कॉग्निशन हो गया, चला गया, उसके बाद फिर आप क्या होगा कि एक सेकंड मतलब जो कंपनी शिफ्ट स्विच करोगे तुमको कहीं अलग से कोचिंग का जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है, एंड आप यहाँ रहते रहते फोर्थ ईयर जब आपका होगा एंड यू कैन इजीली स्कोर वेरी गुड मार्क्स, तुमको इतना ऑप्शन खुल जाएगा उसके बाद, यू विल हैव द अपॉर्चुनिटी टू जॉइन एनी आईआईटी, यू विल हैव द मींस लाइक एंड अगर आप अगर गेट अगर अच्छे से स्कोर कर ले रहे हो गेट में, इसका मतलब कि सब्जेक्ट क्लैरिटी है आपका, एक कंप्यूटर का अगर स्टूडेंट तो सब्जेक्ट क्लैरिटी है तो वो कोडिंग का भी क्लैरिटी होगा डेफिनेटली, गेट्स में तो कोडिंग का पेपर नहीं रहता है, लेकिन हाँ वो हार्ड लेवल ऑफ कोडिंग जो मतलब लॉन्ग सीरीज ऑफ कोडिंग जो होते हैं मतलब 400 500 डिफरेंस का जो कोडिंग होता है, तो वो तो वहाँ पे नहीं रहेगा, तो लेकिन उसके लिए ये उसके लिए प्रैक्टिस है, अपना कोडिंग का प्रैक्टिस करते रहिए। सो थिंग इज दैट लाइक यू हैव टू डिसाइड एट फर्स्ट ओके व्हिच वे यू वांट टू स्विच, इफ यू वांट टू बिकम लाइक थ्रू कोडर एंड थ्रू कोडिंग ओनली यू वांट टू गो टू सम इंस्टीट्यूशन ऑर्गेनाइजेशन बड़ी कंपनी में जाना है, तो आप ज्यादा फोकस सिर्फ कोड पे करो ना, और 3 साल पूरा मेहनत कर लिए तो फिर तुम गेट टू स्कोर कर लो, सिंपल। और अगर जैसे गेट के लिए ज्यादा फोकस तब करते हैं जब आप मतलब किसी जगह से पीएचडी वगैरह एमटेक करना हो, पीएचडी करना हो, और अगर आपको अगर किसी रिसर्च लैब में जाना हो और पीएचडी करना हो, प्रोफेसर बनना हो, तब आप एमटेक के लिए यानी गेट के लिए सोचिएगा, ठीक है। और अगर किसी कंपनी में जाना हो आपने, इफ यू वांट टू हैव लाइक आपको ये टीचिंग प्रोफेशन पसंद नहीं है, बहुत सारे लोग होते हैं दे फील इट इज वेरी लाइक वेरी बोरिंग टाइप ऑफ प्रोफेशन, सो वी मे बी बहुत सारे लोग फील करते हैं। पीएसयूज में सर, पीएसयू पीएसयूज में वैकेंसी एक्चुअली बहुत ज्यादा नहीं आता है, बट वैकेंसीज आती है एंड गेट स्कोर डिपेंड, गेट स्कोर के थ्रू भी होता है और डायरेक्टली ऐसे भी एग्जामिनेशन होते हैं उसके थ्रू भी होता है, अभी थोड़ा ज्यादा हो गया बहुत सारे इंस्टीट्यूशन अभी गेट के थ्रू ही ले रहे हैं, ठीक है। सो पीएसयू में भी आपको जाने का अपॉर्चुनिटी मिलेगा, और कंप्यूटर के लिए तो मैं बात करूँ फिलहाल कंप्यूटर आईटी के लिए तो इनके लिए तो ज्यादातर प्राइवेट कंपनीज ही हैं, ठीक है। सो उनको गेट से उतना मायने मतलब नहीं लगता है, दे वांट फॉर स्किल सिंपल इज दैट, तो उनको फिर आप कोडिंग वगैरह जितना करके दिखा सकते हो उतना ही ज्यादा ठीक होता है, तो कोडिंग अगर आपका अच्छा है ना तो यू कैन इजीली गेट वेरी गुड जॉब। ओके और इजी वाले सर
Your voice is volume is very low. Ritesh. EC वाले के लिए सर. EC. देखो. Departments branches कोई भी काम नहीं होते. All the departments are same, but ये कह सकते हैं कि कहीं कहीं पे competition level थोड़ा ज़्यादा है, कहीं कहीं पे मतलब जैसे कोई department है जो हर जगह पे होता है, वहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम है, थोड़ा कॉम्पिटिशन ज्यादा है. कुछ डिपार्टमेंट थोड़े कम है, जैसे माइनिंग, माइनिंग हर जगह नहीं है, मेटलर्जी हर जगह नहीं है, पेट्रोलियम हर जगह नहीं है, बहुत कम जगह है. तो वहाँ पे क्या होता है कि लिमिटेड स्टूडेंट्स मिलते हैं, तो वो ज्यादा रश नहीं रहता है, थोड़ा ईजी होता है उन लोगों के लिए. सेकेंड थिंग इज दैट ईसी के लिए अगर से बात करते हैं तो ईसी वाले मोस्टली वो अभी जैसे सर्किट जो डिजाइनिंग होता है ना, VLSI and embedded system. So embedded system पे बहुत ज़्यादा focus किया गया है. So और automation. So automation segment is very booming segment. तो अभी इसमें बहुत सारा काम हो रहा है ना. तो ये सारा चीज़ जो है ना, मतलब एक तो मतलब electrical circuits का knowledge, ये electronic circuit का knowledge, electronic circuit के साथ साथ आपका coding, okay, like controlling the coding and microcontroller, okay, various types of microcontrollers and various types of other devices are also there. So, उसमें सारे में कोडिंग की रिक्वायरमेंट होती है. अब FPGA है, ये सब अलग अलग मतलब सॉफ्टवेयर है, MATLAB है, FPGA है, फिर और भी बहुत सारा है, ठीक है. तो ये सब में किस तरह का आप कोडिंग कर रहे हैं, कितना आप कोडिंग से, तो कोडिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर CSE, IT, इलेक्ट्रॉनिक्स स्टूडेंट और इलेक्ट्रिकल के लिए भी यार. अगर किसी को करियर शिफ्ट करना है, लाइक माई यंगर ब्रदर इज Amazon, so उसके साथ भी ये थी, he was an electrical engineer, but his interest was in coding. So finally he is basically a data analyst or data analyst की जॉब मिलता है, software developer का भी जॉब मिलता है. So coding में रहेंगे तो ये सब चीज मिलता है. So electronics के लिए भी वही है, gate तो यही सब के लिए, gate के through तो opportunity मिलता ही है, ठीक है. बट अगर आपको किसी ऑर्गेनाइज मतलब कंपनी में जाना है, किसी इस तरह के जॉब में जाना है, इंडस्ट्री में जाना है, तो इंडस्ट्रियल प्रोफेसर के लिए तो मैं यही कहूँगा कि यू नीड टू बी मोर हैंडी विद द लाइक व्हाट यू कैन से कोडिंग और सर्किट डिजाइन है. यू नीड टू बी मोर हैंडी, ज्यादातर आपको वहाँ पे फोकस होना पड़ेगा, तभी जाकर के आपको जॉब मिलेगा. अभी अब जैसे प्लेसमेंट आता है, तो प्लेसमेंट में क्या बेसिकली देखते हैं ना, the first thing is that they want your reasoning skill. Your reasoning should be very good. Okay. In any of the campus placement, reasoning and aptitude, two things. ये एकदम must है कि अच्छा होना चाहिए. And third thing is communication. If you are having the communication, you can convey your words. You can convey your like feelings to other person, to your person which whom you are talking to. So if your communication is good enough, so it will help you a lot. Okay. So and last thing is actually concept, subject concept. How you are dealing with the concept and what you are having. Okay. So वही मैं कह रहा हूँ कि if in these 4 years, if you are focused with your studies, your like your domain is one thing, a subject domain, and then the quantitative reasoning and aptitude and English, your communication. Okay. So English is nothing, yaar. It's simply you can maintain it. You can maintain your culture. किसी को देहाती बनना है तो बहुत आसानी से बन सकता है, क्योंकि जिंदगी भर तो देहाती ही है, शुरू से कौन शहरी है. But if you want to maintain your decorum in your hostel, in your household, so you can manage it and definitely it will give you benefit. So try to enhance your communication skill. And reasoning part is something which you need in your final year. Okay, so from third year, you need to prepare for quantitative reasoning. Okay, reasoning aptitude and reasoning. And communication is a thing which you need to practice from beginning. From day one, from today itself, you need to start it. Okay, while you are talking with your mom, dad, or other friends, with your colleagues, to try to speak in English. Try to find out the missing parts which are missing. If it's like a tense, you are having some sort of grammatical mistakes, you try to resolve those
missing things. Okay, that's all. सर जी सॉक के बारे में कुछ व्हाट जी सॉक जी सॉक यस सर आई हैवंट हर्ड अबाउट इट एक्चुअली मे बी फ्रॉम गूगल समर कोड गूगल समर कोड ओके गूगल समर एक्चुअली आई एम नॉट फ्रॉम इलेक्ट्रिकल सो आई डोंट नो सो नॉट मच अवेयर अबाउट दैट जी सॉक आई कैन नॉट टेल मच अबाउट अमन दत्तर वाला वीडियो देख लेना ना क्लियर कर देगा सर कंप्यूटर का कितना रिलेवेंस है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए एक्चुअली कंप्यूटर ब्रांच जो है वो इलेक्ट्रिकल से ही निकला ठीक है अर्लियर अभी भी आप लोग इफ यू गो टू एनी फॉरेन यूनिवर्सिटीज पोर्टल ओके एंड गो टू द डिपार्टमेंट्स यू विल सी इलेक्ट्रिकल एंड कंप्यूटर Okay, so computer branch is evolved from electrical, okay, and then things gets elaborated day by day, and people think that, oh, now this computer department should have a special focus, so we need to create a different department, so a separate department has been created for computer, and then particular like the course structure has been designed that is restricted to only computer okay so aap samajh sakte ho kyunki usse se nikla hai wo related ho sakta hai hello sir like computer mein ek cheez bata dunga ki computer I will ye samjhe na coding if you are having good coding skill na so in electrical also a huge requirement of coding coding is okay. Like solving the different algorithms, applying different algorithms, and designing algorithms is very important in power system. ठीक है, power system line जो होता है, faults होते हैं, उसको sort out करने के लिए, clear करने के लिए बहुत सारा coding algorithm का जरूरत होता है. So finally, what I can say is that coding skill अगर किसी का है ना, so इतना तो मान लो कभी भूलता नहीं जाने वाला है. उसको बहुत कुछ मिलने वाला है सर कोई सॉफ्टवेयर जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए इंपॉर्टेंट हो जो सीखना हो उसको बिगिनिंग यू शुड स्टार्ट मैटलैब ओके वेरी बेसिक एंड वेरी हाई लेवल एवरीथिंग इज देयर मैटलैब ओके एंड आफ्टर मैटलैब देयर आर वेरी वेरी डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स लाइक देयर इज पीटैब देयर इज ईसीम एंड या ईसीम एंड दैट साइलैब वन इज एससीआईलैब ओके आप लोगों को जो रजिस्टर अभी आप लोगों से डिटेल्स मांगा था मैंने सो यू हैव गिवन मी द लिस्ट सो यू विल बी एनरोल्ड विद ईदर साइलैब और ईसीम सो दिस इज अ फ्री वर्जन सॉफ्टवेयर ओके सो यू कैन डाउनलोड दैट सॉफ्टवेयर बाय योरसेल्फ एंड इजीली एंड फ्री एंड यू कैन प्रैक्टिस इट ओके एंड लॉट ऑफ ट्यूटोरियल्स आर अवेलेबल इन द वेबसाइट आई विल ब्रीफ इट सम अदर डे ओके एंड यू विल हैव दैट नोटिफिकेशन इन योर मेल आल्सो कैसे कैसे क्या करना है तो ये फ्री वाला है बट अगर कुछ बोलते हैं ना सारा कुछ आपका मैटलैब में भरा हुआ है ठीक है नॉट ओनली इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स आल्सो यू कैन डू अ लॉट ऑफ वर्क इन मैटलैब एंड फॉर अदर डिपार्टमेंट्स आल्सो ओके सो यू कैन गो थ्रू मैटलैब देयर आर लॉट्स ऑफ लाइक सर्किट डिजाइनिंग इज देयर कोडिंग इज देयर मैटलैब कोडिंग अलग से होता है सिमिलर टू सी नथिंग एल्स ओके Very basic changes are there. Okay. Now, second thing is that you can design circuits and you can observe the performances. You can design machine in fact. Okay. And अगर machine में बना हुआ है, तो inductance का parameter या फिर आप मतलब अलग-अलग parameter change करते हैं. You can observe the like the characteristic of that machine. Speed change check कर सकते हो, torque check कर सकते हो. जैसे आपका ये aeroplane वगैरह भी है ना, इनका भी पूरा the dynamics of aeroplane. has been checked those MATLAB softwares. Or MATLAB के पहले वो software पे coding होता है, designing होता है. Then we try to interface with hardware. Okay. So there is other softwares for integration of that software to hardware. So that is other part. वो सब बड़े जब आगे बढ़ोगे तो समझ में आएगा. So thing is that if you want to really practice something in softwares, okay, for electrical electronics engineers or like mechanicals. And civil also,
तो आप लोग सिंपली आप लोग मैटलैब में जा सकते हैं, तो मैटलैब में यू आर डूइंग अ लॉट ऑफ थिंग्स टू डू, इट इज जस्ट लाइक अ ओशन, इट इज अ सी ऑफ नॉलेज, बहुत कुछ कर सकते हो आप. थैंक यू सर. Okay, so I have a lot of work to do today. So I suppose many of your doubts have been cleared. कुछ भी रहेगा तो मेरे को आपको easily contact कर सकते हो. But in officer hours, okay. And yeah, Harsh, तुम कुछ question पूछने वाले थे, but you haven't asked. Sir, I was asking about your contact number. Huh? Your contact number, sir. My contact number. My contact number. I am in first year classroom. Okay, group of like I have messaged right now. It message किया था मैंने. ठीक है. मेरे contact number आप लोग देखो. कोई जैसे doubt रहेगा, you can ask. Okay. The second thing is that जो एक teacher को चाहिए होता है ना, एक teacher को चाहिए होता है आपका classroom. ठीक है. हमें ये चाहिए कभी हमसे झूठ नहीं बोलना, और जैसे कोई अगर असाइनमेंट होता हो तो उसको कर लेना आसानी से, या कोई ऐसा नहीं. और हम लोग भी यहाँ पे हैं तो डेफिनेटली आपकी हेल्प करने के लिए. और द सेकंड थिंग इज दैट द फीडबैक, अगर कोई हमारे बारे आपको पूछते हैं, यू शुड टेल द ट्रुथ. अगर मैं वाकई अच्छा हूँ तो आपको अच्छा बोलना है, अगर अच्छा नहीं तो फिर आप डायरेक्टली उस चीज को बोल सकते हो, नो इशू. ओके. If you have some sort of problem with me or some sort of question, some sort of doubt or some sort of like कुछ भी अगर ऐसा है तो you at first you should contact your teacher. इसे ना आपको किसी ठीक नहीं लग रहा है किसी भी तरह का, और जैसे feedback देने का time पे यहाँ पे कोई और पूछते हैं तो सिंगर ही पूछता है उस time पे. मेरा जो मानना है कि feedback आप लोग अच्छा दें, क्योंकि teacher तो बहुत कुछ कर सकते हैं, और teacher कभी किसी का मतलब ऐसा नहीं है किसी का बुरा चाहेगा. हमको अगर मार्क्स देना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लाइक आई विल डेफिनेटली गिव यू मार्क्स, व्हाई नॉट. मेरे घर से तो मुझे कोई देना नहीं पड़ रहा, एंड मेरा हमेशा फोकस ये रहता है कि कम से कम 80% तो रहे. ठीक है. हाँ, लेकिन ये नहीं है कि अनफेयर मीन से. ठीक है. मैं चोरी को बिल्कुल पसंद नहीं करता हूँ, और एग्जामिनेशन के अंदर ड्यूटी रहता है तो चोरी होने नहीं देता हूँ. ठीक है. कितने भी होशियार रहे चोरी तो पकड़ ही लेते हैं. तो बंदा अगर ऑनेस्ट है ना मेरे साथ, मैं आपको अच्छा मार्क्स दूंगा, उसमें कोई डाउट नहीं. ठीक है. तो आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो. लेकिन ये नहीं है कि सर ने क्या किया मार्क्स अच्छा मिलेगा, भी हो सकता है आप लोग का मैच मिलेगा. ओके. So, hope you have enjoyed the class. Yes sir, आज तो मजा आया. Yes sir. Yes sir. Yes sir. आज तो बहुत अच्छा लगा. Thank you. क्या है कि पूरा ऑनलाइन हो जा रहा है ना, तो इंटरेक्शन हो नहीं पाता है. समझ में नहीं आता है कि किसको क्या लग रहा है नहीं लग रहा. मैंने सोचा कि ये क्लास तो होना जरूरी है, इसमें भी अगर कुछ है तुम लोग का, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से इंटरेक्शन हो नहीं पाया है, और तुम लोग का मतलब यूनिक हो गया, डिफरेंट होता है ना तुम लोग, वो जो एक मिलता है ऑरा मिलता है ना क्लास आने का स्टार्टिंग फेज. ठीक है. तो बहुत सारा कुछ होता है उस बीच में, और नए नए फ्रेंड्स बनते हैं, बहुत सारा चीज रहता है. सो दोज थिंग्स यू आर मिसिंग. ठीक है, कोई बात नहीं, नेक्स्ट ईयर में आ ही जाओगे ना, तब भी वैसे ही लगेगा नया ही. सो नथिंग डिफरेंट, बट थिंग इज दैट बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो शायद तुम लोग अगर अभी से पता हो तो अभी से स्टार्ट कर देना. मैंने सोचा कि यार वो सब चीजें डिस्कस करनी चाहिए, और मैं भी कोशिश करूंगा कभी कभी डिस्कस करने का. चलिए ठीक है. थैंक यू सर. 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 थैंक यू सर.